नमस्ते जी। नमस्ते। क्या नाम है जी आपका? जया सुथार। जया जी, आप जब डॉक्टर शारदा आयुर्वेदा आप विजिट किया तो क्या समस्या लेके आए थे आप? देखो, मुझे समस्या थी, मुझे पहले एलर्जी थी, मुझे खांसी आती थी, बहुत ज़्यादा छींकें आती थी। तो इसके कारण से क्या हुआ कि मतलब बहुत ज़्यादा होने लग गई थी छींकें धीरे धीरे। अच्छा, डस्ट एलर्जी। तो हाँ, डस्ट एलर्जी। तो उसमें क्या हुआ कि मेरे इतना कारण होने लग गया कि घर में भी नहीं रह सकती, फ्रेंड के साथ भी नहीं रह सकती, रात को सोने में समस्या आती थी, दिन में समस्या, रात में बहुत ज़्यादा होने लग गई थी। अच्छा। तो उसके कारण से मेरे फैमिली में दिक्कत होने लग गई, फ्रेंड्स और में दिक्कत होने लग गई। तो मैंने बहुत ट्रीटमेंट लिया होगा बहुत ज़्यादा। हाँ, बहुत सारा ट्रीटमेंट लिया था मैंने। हर जगह चेक भी करवाया पर कोई फर्क नहीं पड़ा मेरे कहीं पे भी। तो क्या बोलते हैं डॉक्टर, हमेशा मेडिसिन ही खानी पड़ेगी? नहीं, मेडिसिन अब नहीं खानी पड़ेगी क्योंकि मैंने डॉक्टर शारदा यहाँ पे क्लिनिक पे आके तो मैंने यहाँ से आपको डॉक्टर शारदा से कितना टाइम हो गया दवाई खाते? मुझे 4 मंथ हो गए यहाँ पे। 4 मंथ में कितना रिलीफ महसूस करते हो? पहले मैंने 1 मंथ यहाँ पे ट्रीटमेंट लिया, तब ठीक 40% फर्क पड़ा। अब एकदम ठीक हूँ मैं, पहले से ज़्यादा बेटर हूँ। धूल मिट्टी से जाते हो तो कोई छींकें आती है? नहीं, अब नहीं आती। बिल्कुल ओके। बिल्कुल ओके। बहुत बढ़िया। तो लोग जो आपकी वीडियो देख रहे हैं तो उनको आप क्या सजेस्ट करोगे, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट कैसे है? यही सजेस्ट करूँगी कि यहाँ पे डॉक्टर शारदा के यहाँ पे आओ, ट्रीटमेंट लो, 1 महीने लो, 2 महीने लो, धीरे धीरे लोगे तो एकदम सही हो जाएगा। बहुत बढ़िया, धन्यवाद, थैंक यू।